हेलो स्टूडेंट, वेलकम वंस अगेन इन अवर स्टैंडर्ड 8 सब्जेक्ट मैथमेटिक्स चैप्टर नंबर 6 स्क्वायर्स एंड स्क्वायर रूट। यस, इन अवर प्रीवियस वीडियो वी ऑलरेडी डिस्कस इंट्रोडक्शन ऑफ दिस लेसन एंड क्लियर ऑल द पॉइंट्स रिगार्डिंग दिस ऑल एक्सरसाइजेस। देयर आर फोर एक्सरसाइजेस 6.1 टू 6.4। सो हियर इज द क्वेश्चन ऑफ 6.1। लुक एट द क्वेश्चन 1। What will be the unit digit of the square of the following numbers? Without doing anything, you can say immediately what will be the answer. Yes, there are 10 questions. We can find out one by one very fast. We are knowing any number means same number is multiplied with the squares. Yes, a into a means a square. Yes, so first one is 81. Once answer is 1 into 1. Yes, we should have to check only once digits, units place. 1 into 1, answer is 1. Here 2, 2, 7, 2, 2 is the unit place. 2 to the 4 is the answer. 9, 9, 9 is the 81. So 1 is the answer. 3, 3, 3 is the 9. Last digit should be 9. 4 here. So 4, 4 is the 16. So 16 message unit digit is 6. Correct. Look at here. 7 is there. 7, 7 is the 49. So 9 will be the answer. Like this way. You are knowing, but 0, 0 into 0, 0, last digit should be 0, but in even numbers of 0, don't forget it, two zeros are needed, correct, this is not a perfect one, unit digit should be 0, and square will have two zeros, 6 is there, 6, 6 is there, 36, since the given number has its unit place is 6, its square will end with the unit digit of the multiplication, 6, 6 is 36, that means a 6, Yes, 5, 5, 5, 5, 5 is 25. Yes, last digit is 5. Look at the question number 2. Following numbers are obviously not perfect square. Give reason. Why? See, first one. Square of any numbers will end of one's digit either 0, 1, 5, 6 or 9. How to remember this one? Only you have to take 0, even zeros. And Yes, my dear student, 1 hona chahiye, 5 hona chahiye, 6 hona chahiye, 9 hona chahiye, varna ho sakta nahi. Also, a perfect square has even number of zeros at the end of it. First, 1057 has its unit place digit is 7, therefore, it cannot be a perfect square. 7 nahi hona chahiye. Kya hona chahiye, beta? 1, 9, or 5, 6, or even 0. Next, mein 3 hai, nahi hoga, beta. 8 है नहीं होगा बेटा 2 है इट इज ऑल्सो नॉट पॉसिबल यस 3 0 6 4 0 0 0 इट इज ऑल्सो नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर यस 2 अगेन नॉट हियर 3 अगेन नॉट ए परफेक्ट क्यूब करेक्ट लुक एट हियर 8 1 50 50 यस 0 इज देयर बट चेक आउट How many times it is there? Has a 1 0 at the end of it. Our since a perfect square cannot end with odd number of 0. So here only last digit, not previously 3 times 0 or 4 times 0. Yes, find the smallest number by which each of the following numbers must be multiplied to obtain a perfect cube. Yes, my dear student, here we can find out for the triplets. Yes, correct. 243 divided with 3333 again 3 yes 3 is needed 729 is a perfect cube 256 1 2 is needed for making a cubes yes my dear student correct I think so there is a third questions Some confusion is there, perfect cube wala, you can check out. Observe the following pattern and find the missing digits. 11 square is equal to 121, 101 square is equal to 100, 10, 21, correct? Oh, very nice. Very nice, how many zeros are there? Zeros are coming over and 11 is there in between 1 and 1, numbers are written. It's a perfect one, yes. So either we can write it, yes. Therefore, we can write, How many zero are there? 4. So 1 and 4 0, 2 and 4 0 and 1.
Here, how many zeros are counted? And write down that much and two, and there are four. So, question number five. Observe the following pattern and supply the missing number. Again, same thing will come, but be careful here. Yes, two times questions they ask dot dot here. One and two. Just check out what will be the answer. Pattern are given, design. So both answers are 20, 10, 20, 30, 40. Again 30, 20. Palindrome number. Nayana, like that. Malayalam. इधर इधर रहेगा उसका इधर रहेगा बराबर है नमन लेफ्ट साइड से और राइट साइड से दोनों जगह से इक्वल रहेगा टेन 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 वन ओके वंस अगेन सिक्स वन यूजिंग द गिवन पैटर्न फाइंड द मिसिंग नंबर ओ वेरी नाइस वन टू टू थ्री स्क्वायर टू थ्री सिक्स सेवन थ्री फोर ट्वेल्व थर्टीन फोर फाइव डैश इज इक्वल टू ट्वेंटी वन ओ वेरी गुड अब कुछ देख रहे हैं बेटा पैटर्न दिखाई दे रही है आपको डिजाइन दिस इज द मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन फर्स्ट वन टू फाइव नाउ नीड टू डिस्कस विद द मोर डिटेल हियर वेरी गुड क्वेश्चन इज गिवन सी ये दोनों का मल्टीप्लाई करो टू मिला ये दोनों का मल्टीप्लाई करो सिक्स मिला ये दोनों का मल्टीप्लाई करो ट्वेल्व मिला ये दोनों का मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी आना चाहिए और दूसरी चीज है इसके बाद ये नेक्स्ट नंबर आता है टू के बाद थ्री सिक्स के बाद सेवन ट्वेल्व के बाद थर्टीन तो ट्वेंटी के बाद आ गया 21 without doing anything you can find out here what will come beta 6 5 6 ja 30 30 ke baad 31 hai 6 7 ja 42 42 ke baad idhar aayega 43 beta both answer are there let's check the answers aapke samne hai beta dekho idhar easy hai na yes correct question 7 without adding find the sum kya karenge beta bolo teen question hai We know that the sum of the first n odd number is n square. जो भी रहेगा उसका स्क्वायर रहेगा Here first we have to find out how many numbers are there? 5. So 5 square is 25. ये odd number की बात है बेटा Even number नहीं होना चाहिए और line में होना चाहिए sequence में इधर कितने सेकंड में आप कैलकुलेट कर लो बेटा 10 नंबर से 10 नंबर का 100 आ गया टोटल सम उसके बाद का नंबर में कितना बेटा 12 है तो 12 का स्क्वायर कितना आएगा 144 क्वेश्चन नंबर 8 48 इज द सम ऑफ 7 ऑड नंबर्स एंड 121 इज सम ऑफ 11 ऑड नंबर्स यस वी आर नोइंग 7 स्क्वायर इज 49 बट कैसे करेंगे बेटा 7 नंबर तक कैलकुलेट करना है 1 3 7 5 7 9 11 एंड 30 करेक्ट पहले 7 नंबर ऑड नंबर चाहिए ऑड नंबर का प्लस करेंगे तो आपको मिल जाएगा 11 नंबर्स पहले ऑड कितने हैं यस अप टू 21 उसका टोटल करो बेटा ये मिल जाएगा लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज हाउ मेनी नंबर्स लाइज बिटवीन स्क्वायर्स ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स 12 एंड 13 के स्क्वायर के बीच कितना आता है वो हमको ढूंढ के देने का है उसके लिए सिंपल फॉर्मूला है n + 1 12 एंड 13 तो 12 का मतलब हो गया 2 * 12 24 नंबर्स आएंगे Between 12 squares and 13 square, there will be 2 into 12 n plus 1. Yes, squares of the numbers n and n plus 1. That means पहला नंबर एक होगा उसके बाद का consecutive नंबर का जब square आएगा तो क्या करने का बेटा जो पहला नंबर है उसको 2 से multiply करो 24 नंबर रहेगा जैसे कि 25 and 26 है तो 25 multiply by 2 कर दो Yes, 50 मिलेगा 99 and 100 कितने नंबर्स रहेंगे बेटा 198 नंबर मिलेगा कैसे लिया आपको 99 इंटू टू करेक्ट लुक एट द क्वेश्चन ऑफ 6.2 ओनली टू क्वेश्चंस आर देयर इन दिस एक्सरसाइज सो वी विल मूव फास्ट फाइंड द स्क्वायर्स ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स 32 एंड 35 86 एंड 93 71 एंड 46 करेक्ट 32 का स्क्वायर्स यस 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 डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज 32 की जगह हम 30 प्लस 2 लिख सकते हैं व्हाई नॉट एंड हियर यू हैव टू फॉलो द क्वाड्रेटिक इक्वेशंस x + y रेस्ट टू 2 दैट गिव्स मी ए x स्क्वायर प्लस और माइनस साइन 2xy + y स्क्वायर यस नो हियर इट शुड बी प्लस और माइनस बट पहला और लास्ट नंबर तो क्या रहेगा स्क्वायर्स ऑलवेज प्लस में रहेगा इज इट सो दिस मेथड वी कैन यूज इट हियर एंड राइट डाउन वेरी फास्ट Very easily correct.
पहले का स्क्वायर बाद में टू इसके मल्टीप्लाई कर दिया और बाद में उसको आगे से मल्टीप्लाई। नेक्स्ट वन सी 35 स्क्वायर इज इक्वल टू 3 इनटू यस द नंबर 35 इज 5 इट्स यूनिट प्लेस देयरफॉर इट शुड बी 3 इनटू 3 प्लस 100 प्लस 25। अगला नंबर n n n प्लस 1 वाला 25 तो लास्ट नंबर का रहेगा बेटा व्हाई नॉट सो 1200 प्लस 25 आंसर इज 1225। 86 का मतलब है बेटा 80 प्लस 6 हो गया यस करेक्ट तो 80 प्लस 6 को कैसे कर देंगे दो टाइम्स कर दिए यस दो टाइम्स कर दिया तो क्या किया 80 80 एंड 80 इनटू 60 कर दिया सेकंड मेथड आल्सो यू कैन यूज इट एनीवे यू विल गेट द फाइनल आंसर 7396। Here are there are squares means these are multiplying two time one time here and one time here. Is it it or not? 80 is to multiply with the same ones. Yes, very good. So 80 into 80, 80 into 6, 6 into 80 and 6 is a 6 square. This method is also correct. 93 square 90 plus 3 is 8,641 Pythagorean triplet, it is related with the right triangle. There are three sides, and three sides means this is a hypotenuse edge. Addition of base and adjacent sides squares are always equal to hypotenuse. Correct? Yes. Now, for any natural number m greater than 1, 2m, m square minus 1, and m square plus 1. Forms a Pythagorean triplet. Look at here. Check करते हैं बेटा. 2m, m square minus 1, m square plus 1. ये m greater than 1 के लिए है. पहला लिए हमने we can take a m square plus 1 is equal to 6. तो क्या रहेगा बेटा m square 5. The value of m will be not be an integer. If we take m square minus 1 6, then m square is equal to 7. It is also not possible. Again, m is not an integer. Let's 2m is equal to 6. So, m is equal to 3. How m is equal to 3 will come better? Yes, simplified. 2m is equal to 6. That means m is equal to 6 by 2. That means answer is 3. 3 ones are 3, 3 twos are 6. Yes, so m is equal to 3. Okay, next two numbers are there. M square plus 1 and m square minus 1. So m square plus 1 is equal to means 3 into 3, 9 plus 1 that means 10 and 9 minus 1 that's say 8. So answer is 6, 8 and 10. This is the triplets. 3 number chahiye. Check karte beta 6 ka square kitna hota hai? 6, 6 ja 36 hota hai. Yes beta 8 ka square kitna hota hai? 8, 8 ja 64 hota hai. Ye dono ko plus karo beta kitna aa gaya? 100. Tisra number apna 100 hai. 100 ka square kiya to ye aa gaya. सॉरी 10 का स्क्वायर किया तो आ गया 100 सो आवर आंसर इज करेक्ट सो ट्रिपलेट्स आर 6 8 एंड 10 नेक्स्ट नंबर्स सो हियर 13 m स्क्वायर 13 नॉट पॉसिबल m स्क्वायर 15 नॉट पॉसिबल तो m इज इक्वल टू लेते हैं 14 बेटा 2m इज इक्वल टू 14 लिया यस माय डियर स्टूडेंट बी केयरफुल व्हिच नंबर यू आर सिलेक्टिंग थ्री नंबर्स आर देयर 2m m स्क्वायर प्लस 1 m स्क्वायर माइनस 1 Yes. So you can get it here triplets also 14, 48 and 50. Third number 15. 15 be square mein nahi aayega 16 ka 17 ka to 2m is equal to 16. Okay, even number jab milta hai beta to kabhi ghabrane ka nahi. Direct up 2m lene ka aur aapko m mil jayega. Yes, if you take an m square plus 1 18, 18 ka mulayenge to aapko 17 मिलेगा उसको 19 मिलेगा नहीं रहेगा लेकिन ये 9 करके आप ले सकते हैं तो 18 18 82 विल बी द आंसर्स 6.3 अगेन यू आर हैविंग द सेम क्वेश्चंस यस माय डियर स्टूडेंट व्हाट कुड बी द पॉसिबल वंस डिजिट ऑफ द स्क्वायर रूट ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स
Yes, my dear student, 9801, 99856, etc. If the number ends with 1, then the ones digit of the square root of that number may be 1 or 9. Therefore, ones digit of the square root of 9801 is either 1 or 9. Second, if the number ends with 6, then the ones place of the square root of the number may be 4 or 6. Therefore, one digit should be 6 or 4. Next one, ends with 1, it has a 1 or 9. Fourth one, ends with 5, it is also 5. Question number 2. Without doing any calculation, find the number which are surely not perfect square. Yes, my dear student, you can check out here. Four numbers are given. So, the perfect squares of a number can end with any digits 0, 1, 4, 6 or 9 at unit place 1. Also, a perfect squares which will end with even numbers of 0 if any. 1, 5, 3 mein 3 hai, 9 banega, 7 nahi hai, 8, 8 bhi nahi hai. 1 it's a perfect square ho sakta hai. Yes, estimated hai. Ho sakta hai ke nahi. Third question, find the square root of the 100 and 169 by the method of repeated subtraction. This is a very good question, student. Repeated subtraction of, yes, odd numbers. 100 mein se 1 gaya, 99 bacha, 99 mein se 3 gaya, 96 raha, 96 mein se 5 gaya, 91 raha, 91 mein se 7 gaya, 84 raha, 84 mein se 9 gaya, 75 raha, 75 mein se 11 gaya, 64 raha, 64 mein se 13 gaya, 51 raha, aur 51 mein se 15 gaya, 36 raha, 36 mein se 17 gaya, 19 raha, 19 mein se 19 gaya, 0. At last, you should have to get the 0. Each and every time, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 and 19. Yes, odd number subtract karna hai beta. Jo bhi answer aaya 99, usme se dusra liya, dusre mein se tisra liya. Okay, correct. 169 का देखेंगे बेटा, 169 में भी ऐसे करते जाएंगे तब कोई लास्ट में मिल जाएगा. और कितने स्टेप्स में हुए, देन इज आंसर 13 स्टेप में. पहले का 10 स्टेप में हुआ था, दैट मींस 10 स्क्वायर इज दिस वन, ये 13 स्क्वायर. रिपीटेड सबट्रैक्शंस, स्क्वायर्स इज अ रिपीटेड सबट्रैक्शन ऑफ ऑड नंबर्स. यस माय डियर स्टूडेंट, हियर वी कैन सी इट. फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ द फॉलोइंग नंबर बाय द प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड. न्यू मेथड इज देयर, न्यू क्वेश्चन इज देयर. कैन बी फैक्टराइजेशन एज फॉलो. कैसे किया 729 को, 729 लेटर मेथड है बेटा. लेटर मेथड आप जानते हैं, हम ऐसे करते हैं जनरली क्लास में. 729 लिखा और इधर से 3 से डिवाइड किया, 3 से डिवाइड किया तो क्या आया बेटा, 243 आया. 243 को अगेन 3 से किया तो 81 आ गया. अगेन बेटा, यस. सो दिस इज द लैडर मेथड, जैसे निसरणी है ऐसा ऐसा निसरणी करते थे. यस, गुड, वेरी गुड. सो हियर यू हैव द 3 × 3 × 3 × 3 × 3 × 3 × 3. यस, मेक इट 2 स्पेयर, डबल डबल का पेयर बना दो बेटा, इसका इसका और इसका. यस, सो अंडरलाइन, आई पुट द अंडरलाइन हियर, यू कैन फाइंड आउट इजीली और टेक वन टाइम ओनली. Now 3 1 time, 3 1 time and 3 1 time. 3 3 9, 9 3 27. 27 squares is 729, or vice versa. Square root of 729 is 27. 400 का भी हम देखेंगे बेटा तो उनको मिलेगा 20. Is it? Third one का भी आप देख सकते हैं बेटा, आपके स्क्रीन पे है. Yes, correct. So you can try it yourself. I just show the method. Yes, correct. देखते जाओ, 2 का पेयर बनाने का, दूसरा कुछ नहीं करने का. प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यू टू नो वेरी वेल. देख लिया बेटा. क्वेश्चन नंबर 5, फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स फाइंड द स्मॉलेस्ट होल नंबर बाय व्हिच इट शुड बी मल्टीप्लाइड सो एज टू गेट ए परफेक्ट स्क्वायर नंबर. ऑल्सो फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ द स्क्वायर नंबर ऑब्टेंड. 252 के अंदर कितना डालेंगे तो बेटा मान लेंगे स्क्वायर का हमने पेयर बनाया. 252 इज इक्वल टू 2 × 2 × 3 × 3 × 7. 17 is missing, so multiply with 7, that gives me a 1764. It's a perfect square of 42. Is it it? Correct. This is the method to get the answers. So same way you can find out yourself. It's a so easy one. Is it it? Correct. Yes, pair is here 2 2 2. Only one is missing.
Yes, so 1, 2 is needed. 1458 multiplied by 2, that's 2916. Yes, it's a square root 54. 768 का भी होगा. क्वेश्चन नंबर 6, इसमें उल्टा हो गया बेटा. सेम मेथड प्राइम फैक्टराइजेशन, बट वन नंबर एक्स्ट्रा नंबर यू हैव टू डिवाइड. कोई भी नंबर आपका एक्स्ट्रा उसको डिवाइड कर दो बेटा. जैसे इसमें मन आया 2 × 2 × 3 × 3 × 7, 7 को निकल तो डिवाइड बाय 7 करो. 252 / 7, 252 / 7 किसको करना आता है बेटा, करेगा कोई? यस, 7 × 3 = 21, वेरी गुड बेटा. यस, 4 इज द लेफ्ट, यस 2 इज द डाउन, सो 4 × 6 = 42, यस 42 करेक्ट. तो देखते हैं 36 इज द आंसर अगेन बेटा. यस, सेम वे हियर, व्हाट अबाउट द एक्स्ट्रा वन, 13 / 13, यस 225 इज द परफेक्ट स्क्वायर ऑफ 15. 11 को रिमूव कर दो बेटा. यस 6 आ गया, 6 × 36, 5 है इधर एक्स्ट्रा, 5 को रिमूव कर दो बेटा. तो 529 मिला. 529 किसका बेटा? 23 का है. 23 का स्क्वायर 529 आ गया. इसमें से कौन एक्स्ट्रा है? 7 एक्स्ट्रा है, डिवाइड विद 7. यस, सो आंसर इज 400. तो 400 उसका परफेक्ट स्क्वायर आ गया. क्लियर? करेक्ट. लुक एट हियर 7 पर. द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8 ऑफ ए स्कूल डोनेटेड दिस मच इन ऑल द प्राइम मिनिस्टर नेशनल रिलीफ फंड. Each student donate as many rupees as the number of the students in the class. Find the number of students. Beta, this is the practical questions. Just find out the numbers, and same numbers we are finding. 7 7 are hence the number of students in the class is 49. 8 questions. Here plants and then planted gardens questions are given. Rows and plants. Yes, how many rows and how many plants? 5 × 5. × 3 × 3 × 3 × 3, so 5 × 3 × 3, that means 45. So 45 plant in each row. Question number 9, last question of this exercise. Find the smallest square number that is divisible by each of the number 4, 9 and 10. First of all, LCM of 4, 9 and 10 is here on your screen. Yes, my dear student, it's a 180. So here prime factorization of 5 does not have a pair. So 180 aata hai beta. To 180 ko kya karenge hum usko? Yes, multiply. If we multiply 180 with 5, then the number will become a perfect square. So multiply by 5, that's a 900. 10th question, last one. Smallest number divisible by the number 8, 15 and 20. Bas? Yes. So here LCM of this number is 120. 120 को भी परफेक्ट स्क्वायर करना है तो मल्टीप्लाई क्या करना पड़ेगा बेटा, कितना पेयर कम है? 2, 3 और 5 का है. सो 2 × 3 = 6 + 5, 30 से मल्टीप्लाई करो तो आएगा 3600 इज ए परफेक्ट स्क्वायर. लास्ट एक्सरसाइज है 66.4, वेरी इजी क्वेश्चन. स्क्वायर रूट ऑफ द ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स बाय डिवीजन मेथड. यस, इज इट इट? हियर यू हैव टू मेक इट पेयर ऑफ टू टू नंबर्स फ्रॉम राइट साइड. जैसे कि 304 है बेटा, तो राइट साइड का दो नंबर लो, बाद में जितना बचा उसका लेने का है. यस, वेरी गुड, 48 आ गया. करेंगे क्या करते हैं बेटा, 2304 तो ऊपर क्या करेंगे बेटा, जो भी नंबर है 23 का नंबर स्क्वायर करेंगे. कितना स्क्वायर आएगा 23, कौन कौन से स्क्वायर के बीच में रहेगा? यस, 4 के स्क्वायर 16 है और 5 का 25, तो हम 4 लेंगे आगे. इधर 4 लगा है बेटा, इधर 4 लगा है. क्यों लगा है? 4 × 4 = 16 है इसके लिए, और ऊपर भी 4 लगा देने का. क्लियर? करेक्ट. और इसको इधर 4 डबल कर देने का, इसको माइनस किया 23 में से 16 किया तो कितना बचा? 7. और बाद में जो 04 है वो नीचे ले आएगा, पैर लेके आएंगे 23 और 04, इसके अंदर से माइनस 16 किया बेटा तो इधर 7 बचा. ये दोनों पैर एक साथ आएंगे 04, ये स्टेप है इधर. और इसका डबल कर दो, जो इधर 4 है उसका डबल किया 8. आपके पास अभी अगले नंबर ढूंढने का है, 704 है, आपको एक स्क्वायर ढूंढना पड़ेगा. क्या ढूंढना पड़ेगा? 8 का. यस, अगर 2 3 4 5 6 7 8 का करेंगे तो नियर बाय 88 × 8 गिव्स मी ए 704. करेक्ट. सो स्क्वायर रूट ऑफ 2304 इज 48. इसे डिवीजन मेथड बोलते बेटा. यस, 2 का पेयर बना के करने का है. लिटिल बिट कंफ्यूजन वाला है आपके लिए, बट जस्ट ट्राई इट. प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट. सेम मेथड
can follow it. Whenever you heard the three numbers, see here I am showing you. तीन नंबर है बेटा, तो तीन नंबर में क्या करेंगे, राइट साइड से दो नंबर तो अपने 76 निकल दिए, एक पांच बचा है, तो पांच किसके बीच में आएगा, वन फोर, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर फोर, तीन का स्क्वायर नाइन आया, ये दोनों के बीच में आया फाइव. वाला नंबर लेके दो, टू इधर लिया, टू ऊपर भी लगाया, फाइव में से फोर गया एक बचा, 76 को नीचे लाया, टू का डबल कितना हो गया, फोर हो गया. अच्छा 44 ना, फोर इधर है आपका मन लगाओ, और इधर है वन से मल्टीप्लाई, 14 × 4 20 लिया, 24 × 48 रहा, नहीं रहेगा, थ्री लिया, इधर भी थ्री आएगा बेटा, यस 34 × 3 क्या मिलेगा आपको, कुछ अलग आंसर मिलेगा, 12 × 3 = 9 + 102 मिल गया. अच्छा फोर लगा दो, अभी फोर लगा दे क्या आ गया, 4 × 4 × 4 सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है बेटा, यस 4 × 4 = 16, यस और 4 × 4 = 16 + 17 और लास्ट नंबर से आप चेक करो बेटा, मल्टीप्लाई करके देखो, स्क्वायर देखो लास्ट नंबर का, 4 × 4 = 16, यस दैट इज इजी मेथड. सो 10 नंबर भी इजी है, आप वेरी गुड फाइंड आउट कर सकते हैं इजीली. सी द क्वेश्चन नंबर 2, फाइंड द नंबर ऑफ डिजिट इन द स्क्वायर रूट ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर विदाउट एनी कैलकुलेशन करके बता देने का है. प्लेसिंग नंबर करते हैं, 64 का प्लेसिंग करते हैं, 64 तो किसका आएगा बेटा, लास्ट डिजिट क्या है, ओनली वन डिजिट आंसर रहेगा, यस तीन डिजिट है तो आंसर क्या रहेगा, टू डिजिट में रहेगा, फोर डिजिट है तो भी आंसर कितने डिजिट में रहेगा, दो डिजिट में रहेगा, यस फाइव है तो थ्री डिजिट में रहेगा, समझे आप बेटा, थ्री डिजिट का आंसर रहेगा. सिक्स है तो भी कितने डिजिट का रहेगा बेटा, दो दो का पैर बनाओ, तीन डिजिट का रहेगा, यस पैर बना दो आपको आंसर मिल गया. क्वेश्चन नंबर 3, फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ द फॉलोइंग डेसिमल नंबर्स. डेसिमल नंबर में आप घबराओ मत, यस यू कैन जस्ट टेक इट वन बाय वन, पहले का नंबर लिया, बाद में जब डेसिमल पॉइंट आता है यू कैन पुट इट ऑन द सेम वे, सेम मेथड से कर सकते हैं, बराबर है. वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर है, और टू इसके बीच में आता है, तो वन लिया पहले, बाद में पॉइंट लगा दिया, यस वन का डबल किया टू, यस इधर क्या आ गया सिक्स, तो सिक्स क्या करेंगे तो सिक्स सिक्स 36 आ गया, इसके हिसाब से आप कर सकते बेटा, यस करेक्ट, ट्राई इट. I will send the PDFs. If you have any doubt, you can take the screenshot also. There are 46 pages, 9 questions are there. Question number 4, we can try to complete in these sessions. So, little bit fast, I am moving. Find the least number of which of the subtracted from each of the following numbers so as to get the perfect square. परफेक्ट स्क्वायर इज ऑब्टेन 402 लाइट साइड ऑफ 5 क्वेश्चन सर, एक के बाद एक करते जाओ बेटा, 20 मिला 42 रहा, लास्ट में जो रिमाइंडर रहा 2, तो रिपीटेड द स्क्वायर ऑफ 20 इज लेस देन 2 बाय 2, यस देयरफॉर माइनस 2 कर दो बेटा, जो भी रिमाइंडर बचता है उसको माइनस कर दो. सेकंड वन 44 को आप करते जाएंगे तो बेटा लास्ट में क्या रहेगा, 53 को माइनस करो बेटा, आगे आपके सामने आंसर है 1936 इज द स्क्वायर रूट यस ऑफ 44 का स्क्वायर हो गया 1936 और उल्टा 1936 का स्क्वायर रूट हो गया बेटा 54 57 करते गए तो 1 बचा उसमें से माइनस 1 कर दो आगे आपके सामने आंसर है यस माय डियर स्टूडेंट्स 51 आल्सो हियर 31 माइनस कर दो यस करेक्ट क्वेश्चन नंबर 5 Find the least number which must be added to each of the following numbers so as to get a perfect square. Also find the square root of the perfect square so obtain. 5 question hai beta, kar sakte hai pehle ek samajh lo. Pair bana diya 525 ka. Yes, pehle ka number ka 4 se kiya, 2 2 is a 4. 5 minus 4 is a 1. 25 ko niche laye, 4 ka double ho gaya. 2 ka 4 ho gaya. 42 × 2 सेम वे करेक्ट रिमाइंडर 41 हो गया तो हम क्या करेंगे द रिप्रेजेंट दैट द स्क्वायर्स ऑफ 22 इज लेस देन 525 उससे कम है बेटा तो क्या आएगा द नेक्स्ट नंबर इज 23 का 529 है तो 529 एंड 525 इसको माइनस कर दो बेटा तो 4 रहेगा सबट्रैक्ट विद द 4 आंसर रहेगा आपका द रिक्वायर्ड परफेक्ट स्क्वायर इज 529 यस द स्क्वायर रूट ऑफ दिस मच कैलकुलेटर बाय लॉन्ग डिवीजन मेथड इसको बोलते हैं लॉन्ग डिवीजन मेथड 69 बचा बेटा 41 लेस देन ऊपर जो आंसर आता है 41 ये वाला आंसर पकड़ना है
कितना कम आता है वो देख लो, 42 का इतना है, 41 का इतना है, इसमें से उसको माइनस कर दो तो आपको आंसर मिलेगा 14। यस, तो 1764 42 का स्क्वायर है। यस करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 6, फाइंड द लेंथ ऑफ द साइड ऑफ द स्क्वायर हुज एरिया इज 441। वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन। सो लेट द साइड ऑफ एनी स्क्वायर इज इक्वल टू x, सो x * x इज इक्वल टू 441। इसको सिंबल में ले लिया बेटा, x स्क्वायर को x निकाला तो इसको अपना स्क्वायर रूट निकल गया बेटा, इधर से स्क्वायर रूट निकल गया, स्क्वायर निकल गया तो उधर स्क्वायर रूट का साइन आ गया। करेक्ट, 441 को आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से कैलकुलेट करते हैं तो क्या मिला आपको, 21 मिल गया, तो आंसर आ गया आपका 21। इन अ राइट ट्राइंगल, यस पाइथागोरियन, एबीसी एंगल बी इज इक्वल टू 90, एंगल एबी इज इक्वल टू 6, बीसी इक्वल टू 8 एंड फाइंड द एसी। आपको देखना पड़ेगा पेयर 6 8, यस एबी एसी व्हाट एवर द लॉन्गेस्ट क्वाड यू हैव टू फाइंड बिकॉज़ योर एंगल ऑलरेडी गिवन, द एसी इज द हाइपोटेनियस, वो दोनों का प्लस करेंगे आपको मिल जाएगा 10, yes, 6, 8 and 10, B में देखो, तो आपको भी very easy questions है, yes, question number 8, a gardener has 1000 plants, he wanted to plant this in such a way, yes, so calculations is very easy, 1000 plants को divide किए, 31 तक पहुंच गए बेटा, yes, so how many are there, 31 के बाद आ गया 32, yes, 24 required number of plants in each and every row. Question number 9, there are 500 children in a school for a PT drill, yes, line banana hai beta, such a pair bana ke usko banane ka hai, how many students are there, 500, usko divide kiya beta to humko 22 tak mila aur remainder 16 mila, yes, 500 minus 16 ko minus karo to 484, to baki ka bacha ho ko itna rahe, 16 bach gaya, kitna bach gaya beta, 16, so here we end up our chapter, thank you, bye bye.